क्या आप लोग खांसी से परेशान हैं? आप पुरानी से पुरानी खांसी को भी आयुर्वेद के द्वारा ठीक कर सकते हैं। हम देसी नुस्खों के द्वारा हम अपने खांसी को ठीक कर सकते हैं। आप एक प्याज लीजिए, उस प्याज को आप भून करके उसका छिलका उतारिए, उसकी चटनी बनाइए। उस चटनी के अंदर आप काली मिर्च का प्रयोग करके उसको बार बार खाइए। आप देखेंगे कि 4 या 5 दिन के अंदर आपकी खांसी गायब हो जाएगी। और आप दूसरा नुस्खा भी ले सकते हैं इससे। 4-5 अमरूद के पत्ते, उसमें कुछ टुकड़े अदरक के और कुछ काली मिर्च का गड्ढा बना करके 4 या 5 दिन लेने से आपकी खांसी पूर्णतः ठीक हो जाएगी। ये देसी नुस्खे हमारे शरीर में बहुत फायदा पहुंचाते हैं। अगर आपको हमारे व्यू पसंद आए तो आप इन्हें लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि इनका वो